बाबा के हर ज्योतिर्लिंग के पास आपको बाबा के सेनापति काल भैरव जरूर मिलेंगे। ओमकारेश्वर मंदिर में अलग बात यह है कि काल भैरव यहाँ मौजूद तो हैं, पर अपने बाल स्वरूप में, यानी बटुक भैरव के स्वरूप में। आइए आपको करवाते हैं उनके दर्शन। ओमकारेश्वर मंदिर से ही जुड़ा हुआ है राजा मानधाता का नाम भी, जो कि राम के वंशज थे। यहाँ के लोग मानते हैं कि उन्होंने बहुत ज़्यादा तप किया था और जिस जगह उन्होंने तप किया था वो यही जगह है जिसे अब नाम दिया गया है पातालेश्वर महादेव का। यहाँ के पहाड़ को भी उन्हीं के नाम पर यानी मानधाता के नाम से जाना जाता है। द्वादश ज्योतिर्लिंगों की पहचान हमें करवाई थी श्री आदि शंकराचार्य जी ने। देश भर घूमकर उन्होंने हिंदू धर्म का प्रचार भी किया था। केवल 8 साल की उम्र में उन्होंने संन्यास अपनाया और अपने गुरु श्री गोविंद जी से वो पहली बार मिले थे इसी गुफा में। ये गुफा ओमकारेश्वर मंदिर के ठीक नीचे है।